ये आपकी खांसी आप 2 से 3 दिन तक घर पे नुस्खों के साथ अच्छी कर सकते हो, पर काफी बार इसके लिए दवाई लेनी पड़ती है। होम टिप्स क्या है? अगर सूखी खांसी हो रही है तो गार्गलिंग करो, गर्म पानी का या बीटाडीन गार्गल्स इस्तेमाल करो, भाप लो और थोड़ा अदरक हल्दी डाल के पानी पी सकते हो। अगर आपकी गीली खांसी है तो आप थोड़ी चेस्ट एक्सरसाइजेस करके कफ बाहर निकालने का कोशिश करो। गूगल का ज्यादा फायदा तो नहीं होगा क्योंकि इसमें डॉक्टर ज्यादा जरूरी है आपकी खांसी और इन्फेक्शन के लोड को जज करने के लिए। मार्केट के सारे कफ सिरप्स इस्तेमाल करने का ठेका आपने नहीं ले रखा है, थोड़ा डॉक्टर को भी काम दे दो और अपना खांसी उनसे ठीक करवाओ।